अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम दोपहर को छत पे गए, थोड़ी सी बाहर से छत की वीडियो बनाई। सोचा आज अपने दोस्तों को अपने ब्रीडर कबूतर का भी शौक़ करवाएंगे, तो आइए हम आपको शौक़ करवाते हैं। जी नाजरीन, ये हमारे सामने हमारा सेटअप माशाल्लाह, लाजमी बोलिएगा अल्लाह बुरी नज़र से बचाए। ये सब परिंदे हमारे पास जो हैं ब्रीडिंग में लगे हुए हैं। ये हमने न्यू सेटअप बनाया है, पहले दूसरा सेटअप हमारा पुराना था, ये हमारा सेटअप न्यू है। तकरीबन इसमें हमने 36 खाने बनाए हैं 36 जोड़ों के लिए। लेकिन अभी ये देख रहे हैं कुछ ने जोड़े अंडे दे दिए हुए हैं, कुछ ने बच्चे निकाले हुए हैं। और ये देखें बटेरा कबूतर माशाल्लाह। हमें वैसे बटेरे कबूतर का जो सियालकोटी पिजन है उनका ज़्यादा शौक़ है। ये ब्लैक टाइगर, तो आप भी अपना इज़ार ख्याल कीजिएगा। देखें सामने सारे 35 वाले कबूतर बैठे हुए हैं। और ये हमारा पुराना सेटअप था, जहाँ से हमने निकाल कर उधर अब परिंदों को शिफ्ट किया। ये देख सकते हैं आप, सामने भी बटेरा नार बैठा हुआ है। और ये टेडीज़ भी हैं, ये फिर बटेरा बड़ा नार है, इसके बच्चे निकले हुए हैं। ये सामने टेडी नार और मामदीन कबूतरी माशाल्लाह। ये सामने बहुत अच्छे हमारे ब्रीडर कबूतर हैं। और अभी से नहीं, ये तो तकरीबन 2-3 साल से हमारे पास सेटअप मौजूद है और अच्छा खासा सेटअप है। लेकिन हमें टेडी से सबसे ज़्यादा जो है ना प्यार, वो टेडी और बटेरा नस्ल से है। वैसे रेड आइज़ लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है, हमें इतनी ख़ास पसंद नहीं है। तो रेड आइज़ में सिर्फ हम गोल्डन कबूतर पसंद करते हैं। ये आपको गोल्डन नज़र भी आ रहे होंगे। ज़्यादातर आपको हमारे सेटअप में गोल्डन, टेडी और बटेरे 35 वाले यही नज़र आएंगे। इसके अलावा कोई डब वाली या दूसरी नस्ल हमारे पास नहीं है। 2-3 पीसेस जो इधर किधर गए हैं, ये देख लें। ये वाइट एक पीस है और ये मादा, ये बच्चे। ये हमने पहले शॉप के ऊपर अपना बनाया हुआ था, और अब हमने जो पहले सेटअप देखा है वीडियो में, वो न्यू सेटअप इनके लिए बनाया। न्यू जाल और न्यू लोकेशन सारी। यहाँ पे असल में थोड़ा मसला ये था कि कबूतर जो हैं वो ज़ाया हो जाते थे। तो ये इंडियन मादा है हमारे पास,